इसके बावजूद दूर जाकर जो हमारे लिए मदद करेंगे हम उनके लिए मदद करने के लिए कायम तैयार रहेंगे ऐसा मेरा दावा है उनका जो ये ये होता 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 था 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 आना जाना बैठना इससे तो बचेंगे ये हम उनका जितना भी नमस्कार मैं हुकमत मुलाली मैं तुम्हारा सतत वेगे विषय ज्यादा काम स्थानीय विकास निधि प्रयत्न का विधानसभा मतदार संघा उसी जे काही कामं झालेत आहेत ते मी दाखवतोय आता मी उमरगा शहरात आहे आणि ज्या ठिकाणी उभा आहे ते ईदगा मैदान आहे इथं ईदगा मैदानासाठी या उमरगा लवऱ्याचे आमदार जे आहेत ज्ञानराज चौगुले यांच्या प्रयत्नातून इथं एक कोटी रुपये निधी मंजूर झालेला आहे नेमकं आता इथं त्याच ज्याच ठिकाणी काम सुरू आहे ईदगाचं काम सुरू आहे इथं कंपाऊंड वॉलचं इथं हेच काम आहे आता जे चालू झालं काम जे आहे ते दाखवतोय रियालिटी काय आपण थेट प्रतिक्रिया जाऊन घेणार त्या ठिकाणी मुस्लिम समाज बांधव सुद्धा आपल्या सोबत असणार आहेत नेमकं इथं काम आता कामाला सुरुवात झालेली आहे इकडे दाखवा याच ठिकाणी इथं काम सुरू आहे आणि इथं कंपाऊंड वॉल बांधायला बांधकाम सुरू झालेलं आहे पण इथं पाणी मारायला सुरु झालेलं आहे प्रत्यक्षात जे आहे ते दाखवते आमचं चॅनल उस्मानाबाद धाराशिव जिल्ह्यातले एक नंबर चॅनल आहे या चॅनलची वर्स दोन कोटी बासष्ट लाखी वर्स आहेत आता सबस्क्राईब करा म्हणजे तुम्हाला बघायला वेगवेगळे विषय वेगळ्या चर्चा वेगळ्या बातम्या सतत मी तुम्हाला दाखवणार आहे आता इकडे काही मुस्लिम समाज बांधव आहेत आपल्या सोबत आहेत तिकडे जाऊया आपण त्यांची प्रतिक्रिया जाणून घेऊया नेमकं का हे जे काम आहे आता या कामाबद्दल काय वाटतं त्यांना एक कोटी रुपयाचं काम आहे नेमकं त्यांच्या काय प्रतिक्रिया आपण थेट जाऊया इतक्या दिसत नाही इकडे इतकं दिसतं का इत्वादिस्टे ना इत्वादिस्टे ना ऐसा आहे इथं जिथं आता काम सुरू आहे त्या ठिकाणचे मुस्लिम समाज बांधव इथे उमरगा शहरातलेच आहेत आपल्या सोबत आहेत काय म्हणतात बघूया त्यांच्या काय प्रतिक्रिया इथं काम तर सुरू झालंय मात्र त्यांचं काय म्हणणं आहे काय क्या बोलते हैं क्या कहना चाहते हो आप यहाँ पे अभी काम जो शुरू है यहाँ पे ये यह नया होने वाला यहाँ पे, अभी तो काम है वॉल का फंड में से मिले सो में से। क्या नाम? अम्दार ने अम्दार अच्छा हाँ और यहाँ कैसे बहुत से गलत से काम हो रहे थे तो इसका विषय जो है सो सुल्तान सेठ बोल के हैं मुस्लिम के माजी सभापति है पंचायत समिति के उनके तक कुछ कान पे भी लोग बात उनके जरिए से हमदार साहब के कान पे बात डाल लेते हैं कि ऐसा ऐसा जो है सो यहाँ गलत काम हो रहे हैं और हमारे को एक कंपाउंड वाल की जरूरत है तो ये काम उनके कान पे डालने के बाद उन्होंने जो है सो उसमें ज्यादा उनका प्रोत्साहन बता के वो एक कोटी बजट इसको मंजूर करे और इसको एक कंपाउंड वाल मिला और समाज की प्रॉपर्टी को एक जो है सो सिक्योरिटी भी मिली इसके हिसाब से और ये, ये पुराना ईदगाह है अभी नया यहाँ पे कैसा अब इसके नए के लिए जैसा वो स्टीमेट तैयार है वो के हिसाब से सबकी सम्मति लेके करता है।, है, है, है समाज को अच्छा है। का एक संरक्षण भी होता है और अभी भी काम शुरू है बेहतरीन काम हो रहा है इस बारे में हम हमारे समाज के लीडर हमारे सुल्तान शेठ और हमारे आमदार साहब का हम शुक्रिया अदा करना चाहते हैं उन्होंने काम ये यहाँ तक पहुँचाया इसलिए ये हमारे यहाँ पे जिस तरीके से भी ये जो प्रॉब्लम थे यहाँ पे जैसे कि कुछ प्रॉब्लम हम बता नहीं सकते ओपन स्पेस रहने की वजह से काफी तकलीफ थी उस बारे में हम अमदार साहब को बात करें उसका पाठपुरावा हमारे सुल्तान शेठ करे इसलिए आमदार साहब अल्पसंख्यक विभाग की तरफ से एक करोड़ बजट मंजूर करके दिए इसलिए हम उनका आपके चैनल की तरफ से शुक्रिया अदा करते इतने आमदार करना चाहिए चौगले शिवसेना चाहे शिवसेना चमदार है ईदगाह जो काम है अल्पसंख्यक विभाग कड़ एक करोड़ रुपये निधि मंजूर किया काय सांगाल सर इथं आता काम होणार आहे सर्वप्रथम मी टुडे समाचार या आपण चॅनल चालवतात तुमचं मी अभिनंदन करतो की आपण जवळपास उस्मानाबाद शहरापासून उमरगा पर्यंत आलात की काय म्हणजे शहरामध्ये अल्पसंख्याक समाजामध्ये नवीन काम काय चालू आहे हे बघण्यासाठी आलात त्याबद्दल तुमचं स्वागत आपका इस्तकबाल हम करते हैं। आज यहां पर जो काम चालू आहे ये अल्पसंख्यक जो मंत्रालय है महाराष्ट्र का उसके तरफ से एक करोड़ का बजट हमारे ईदगाह जगह ईदगाह मैदान के लिए मिला है कंपाउंड वॉल के लिए इसका पाठपुरावा जैसा भी हमारे सभी साथियों ने बताया कि यहाँ के मार्केट कमेटी के माजी सभापति सुल्तान सेठ ने किया है जो भी यहाँ के जमात के लोग हैं सब मिलकर यहाँ के जो लोकप्रतिनिधि हैं गए पंद्रह साल से आमदार नानराज जी चौगले उनके तरफ पाठपुरा करने के बाद उन्होंने जो अल्पसंख्यक समाज खाते के मंत्री हैं जनाब अब्दुल सत्तार साहब उनके तरफ पाठपुरा करके एक करोड़ बजट उमरगा के लिए यहाँ पर दिए हैं ये बजट उन्होंने हम मंजूर करके लाए इसके लिए हम तमाम अल्पसंख्यक समाज के तरफ से उनका हम तय दिल से शुक्रिया अदा करते हैं तालुका प्लेस पे एक करोड़ रुपए एट ए टाइम आना ये कदाचित हमारे इतिहास में पहली बार हुआ है मैं ऐसा बताना चाहूँगा ये जो सामने ईदगाह फंक्शन हॉल दिख रहा है आपको ये इस देश के माजी गृह मंत्री इस देश के माजी गृह मंत्री जनाब शिवराज पाटिल चाकुरकर साहब ने उस जमाने में खासदार फंड के थ्रू ये दस लाख का फंक्शन बना बना और दूसरी बात आपको ये बताऊंगा कि जब ये जिले के पालक मंत्री थे जनाब बसवराज पाटिल उन्होंने इस तालुका में बहुत सी जगह पे जहाँ पे मुस्लिम पॉपुलेशन ज्यादा है कब्रस्तान की जगह है वहाँ पे कंपाउंड वॉल मस्जिदों के कंपाउंड वॉल बनाने के लिए अमदार फंड से मदद की जब ये प्रोविजन नहीं था अल्पसंख्यक मंत्रालय नहीं था जब उन्होंने अमदार फंड खासदार फंड से ला के इस तालुके के अल्पसंख्यक लोगों को न्याय देने का काम किया और आपके मालूमत के लिए मैं ये बताना चाहूँगा कि इस तालुका में दो बार अमदार और मंत्री बोलकर जनाब अब्दुल कालिक काजी साहब अब वो नहीं रहे पैगम्बर हैं उन्होंने दो बार इस तालुके का नेतृत्व किया है ये तालुके का बहुत बड़ा इतिहास है गंगा जमुनी तहजीब का इतिहास है उन्होंने भी उनके जमाने में अल्पसंख्यक लोगों को फंड ला दिए इस तालुके में जो माजी आमदार माजी खासदार है रविंद्र गायकवाड़ उन्होंने भी उनके फंड से बहुत से अल्पसंख्यक मस्जिदों को मंदिरों को मंदिरों के लिए डेवलपमेंट के लिए सरकार के पास तीर्थ क्षेत्र के अंदर विकास का निधि देने का एक प्रोविजन है बोल के उनके मंदिरों को दो दो पांच पांच करोड़ रुपए मिलते हमारे मुस्लिम कम्युनिटी के कब्रस्तान हो ईदगाह की जगह हो मस्जिद की जगह हो इसके लिए महाराष्ट्र में कोई प्रोविजन नहीं था तीर्थ क्षेत्र के विकास के लिए तो ये नए सरकार ने एक अल्पसंख्यक मंत्रालय का एक गठन किया और जिसका पहला मंत्री अल्पसंख्यक मंत्री बोल के अब्दुल सत्तार साहब का ये हुआ तो हमारे तालुके के जो भी लीडर रहे जैसा कि आप हमारे दोस्तों ने बताया सुल्तान सेठ है हम है रजा अब्दुल रजाक अतार है यहाँ की माजी नगर अध्यक्ष है बहुत से लोग हैं जमात के लोग हैं बाबा ओटी साहब हैं यहाँ के सभी लोगों का यही कहना था कि वो ये ताल्लुका प्लेस है फिर वो मरकज मस्जिद हो या ईदगाह मैदान हो ये अच्छा और सेफ सिक्योरिटी से रहना चाहिए क्या है रात के टाइम में सब अपने अपने काम में बिज़ी रहते कोई आता है मोटरसाइकिल लगाता है शराब की बोतल लाता है यहाँ बैठ के पीता है खाता है कागज़ वहीं छोड़ के निकल के जाता है ऐसे गंदे काम नहीं होना इसके लिए ये ये जगह को एक महफूज जगह बोल के रखना ऐसा एक उद्देश्य था वो करने के लिए हमारे यहाँ के तमाम लीडर मदद करते आए हैं अभी जो चालू आमदार हैं हमारे गए पंद्रह साल से इस तालुके का नेतृत्व करते हैं आमदार ज्ञानराज जी चौगुले साहब वो मेरे शागिर्द भी हैं और एक अच्छा लोक प्रतिनिधि बोलकर इस तालुके में काम किया है गए पंद्रह साल से ना जात पात धर्म देख कर वो इंसान कभी काम नहीं जो भी आदमी उनके पास जाएगा उनका क्या काम है देखते हैं हो सका तो अपने हाथ से इमिडिएटली करते हैं नहीं तो महाराष्ट्र के मंत्रालय में पाठपुरवाह करना है तो वहाँ भी करते हैं इसके लिए हम उनका तय दिल से स्वागत भी करते हैं उनके लिए हम तमाम लोगों से बताया अभी हमारे यहाँ के जिम्मेदार मौलाना हैं हम उनको भी बताएं कि भी उनके लिए दुआ करो जो हमारे कौम की हिफाजत करेंगे वो लीडर की भी हिफाजत करना हमारे कौम के काम काम रहेगा जो परंपरा हमारे तालुके में जिले में चलते आई है पहले से वो परंपरा इसके आगे चालू रहेंगी इसके लिए मैं तय दिल से एक प्राध्यापक हूँ मैं सीनियर कॉलेज का मेरा नाम प्राध्यापक डॉक्टर शौकत पटेल हूँ मैं सीनियर कॉलेज को पढ़ाता हूँ मेरा ये मैं कर्तव्य समझता हूँ कि उनके लिए उनका अभिनंदन भी करूँगा और हमारे कौम की तरफ से हमारी दुआ भी ये रहेंगी कि ऐसा ही नेता सर्वधर्म समभाव जपने वाला नेता कायम जिंदा रहे उनकी ताकत बढ़ती रहे और जो जो भी हम पार्टी विथ डिफरेंस इसके बावजूद दूर जाकर जो हमारे लिए मदद करेंगे हम उनके लिए मदद करने के लिए कायम तैयार रहेंगे ऐसा मेरा दावा है अच्छा क्या क्या कहना चाहते हो अभी काम शुरू है यहाँ पे काम तो शुरू है अलहमद और यह मुस्लिम समाज के लिए बोलो या तमाम मुसलमानों के लिए ये खुशी की बात है कि अलहमदल इतना बजट जनाब हमदार साहब के ज़रिए से जो भी मिला है हम इसका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं और आने वाले वक्त में मुसलमानों के हित में ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि जैसे कि हमारे साथियों ने भी कहा शोगत पटेल सर ने भी कहा कि यहाँ पर जो भी ओपन स्पेस रहने यानी कि खाली जगह रहने से लोगों का जो ये होता था आना जाना होता था बैठना होता था इससे तो बचेंगे ये जगह महफूज रहेंगी इसलिए हम उनका जितना भी शुक्रिया अदा ये वो कम है उमरगा शहरा मध्य मुस्लिम समाज ईदगाह मैदान च काम शुरू है ईदगाह बंदर है कंपाउंड सुरू है नेमकं मुस्लिम समाजाच्या काय प्रतिक्र लोक काय म्हणतात त्यांच्या काय प्रतिक्रियात मी दाखवतोय तुम्हाला आ, क्या नाम आहे आपका मराठी मराठी क्या नाम है मेरा नाम सलमान है मैं यहाँ पे साइड इंजिनियर बोल के साइड देख लू यहाँ पे अच्छा इंजिनियर आहे यहाँ पे बघा साईड इंजिनियर आहे तिथं काम बघतात म्हणा इधर आईये बघूया आपण थेट प्रतिक्रिया जाणून घेऊया काय टोटल जगह जो है ना तीन सौ बाय दो का है अपना तीन सौ फीट ऐसा लंबा है ऐसा दो सौ फीट है टोटल इसपे जो है ना 120 कॉलम है और ये बहुत अच्छा है डेवलप हो रहा है यहाँ पे हमारे जैसा कि अभी बात बताए जैसा हमदार साहब ने और हमारे सुल्तान सहेट ने जो बजट मंजूर करके दिए ये हमारे मुसलमानों के लिए बहुत अच्छी बात है इतनी बड़ी जगह हमारी वेस्ट हो रही थी जो नमाज के लिए जब आते थे ना तो पूरी जगह में नमाज़ नहीं पढ़ सकते थे झाड़ वगैरह थे काटे थे अब पूरी जगह यूज़ करने के लिए मिला हमको और हमारे लिए बहुत अच्छी खुशी की बात है कि इतना अच्छा ईदगाह यहाँ पे हो रहा है इसका एलिवेशन भी बहुत बेहतर है और टोटल 120 कॉलम का है 300 सौ ब दो की जगह है और टोटल आर में काम हो रहा है यहाँ पे कैसा बन रहा है अभी कितना रहे है? कितना रहेगा लंबा दो सौ फीट का है सामने का फ्रंट दो गेट रहेंगे इसको एंट्री और एग्जिट इधर और ना लंबे में एक टोटल ऐसा है ना 120 कॉलम है और टोटल काम आरसीसी में है जैसा कि ब्रिक और कंपनी है आरसीसी सी सी के अंदर काम करना है और इसके अंदर जो है ना आठ फीट तक हाइट है परदी की और पूरा प्रोटेक्शन होगा और बेहतर काम हो रहा है यहाँ पे रोज आना जाना है और काम देख रहे सब लोग काम अच्छा बघा हो इथं आता स्थानिक आमदार जे आहेत उमरग्याचे उमरगल होरा विधानसभेचे आमदार ज्ञानराज चौगुले त्यांच्या प्रयत्नामुळं त्यांच्या आता जे सध्या आमदार आहेत त्यांच्या प्रयत्नामुळं इथले जे मुस्लिम लिडर आहेत जे पुढारी आहेत त्यांचा पाठपुरावा आणि आमदाराचं सहकार्य नेमकं लोकांना काय वाटतंय आता एक कोटी रुपये या इदगाला मंजूर झाले आणि इथं काम सुद्धा सध्या सुरू आहे आणि मुस्लिम समाजाचे लोक त्यांचं काय मत आहे मी तुम्हाला दाखवलेला विषय कोणताही असो आम्ही तुम्हाला थेट दाखवतोय आमच्या चॅनलचे व्हिएर्स दोन कोटी बासठ लाख व्यू आहेत आता सबस्क्राईब करा लाईक करा आणि शेअर करा आम्ही जे बातम्या आहेत ते थेट दाखवतोय विषय कोणताही असो आम्ही तुम्हाला सरळ दाखवण्याचा प्रयत्न करतोय आता सबस्क्राईब करा लाईक करा आणि शेअर करा मी हुकमत मुलानी उमरगा इतगा मैदान जिल्हा उस्मानाबाद धाराशिव